प्लीज़ स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो हम आपको अब बताते हैं वेल्डिंग के बारे में कि अच्छी वेल्डिंग देखने में अच्छी हो, मजबूत हो, टिकाऊ वेल्डिंग वो किस तरीके से करते हैं, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। देखिए चलते हैं कि वेल्डिंग किस तरीके से करते हैं। ये देखिए होल्डर इस तरीके से पकड़ते हैं और इसमें रॉड जो लगा रखी है, ये तो 12 नंबर की रॉड है भाई। ये मोटी वेल्डिंग में हमेशा ज़्यादा अच्छी वेल्डिंग, मतलब मोटी वेल्डिंग में अच्छी वेल्डिंग करनी होती है, तो उसमें 10 नंबर की रॉड नहीं चलती है, 8 नंबर की रॉड चलाते हैं, 6 नंबर की। तो इसके शीशे को साफ़ कर लेते हैं। जितनी शीशा साफ़ होगा तो उतनी अच्छी वेल्डिंग इसमें दिखेगी कि हाँ हमारी वेल्डिंग सही हो रही है। ये देखिए वेल्डिंग चालू है। देखिए वेल्डिंग बढ़िया। हम आपको अच्छी रनिंग वेल्डिंग दिखाते हैं जो बिल्कुल बढ़िया हो, कि अच्छी तरीके से वेल्डिंग किस तरीके से करते हैं तो मजबूत हो। इसका कारण पहले झाड़ दीजिए। हाँ बोलो। तो ये देखिए इसका जो कार्बन है, हाँ। कार्बन दिखाइए। इसका ये जो कार्बन है, इसको अगर साफ करके अगर हम वेल्डिंग मारेंगे तो इसमें वेल्डिंग अच्छी तरीके से होगी। कोई भी वेल्डिंग अगर मारते हैं, वेल्डिंग के ऊपर वेल्डिंग मारते हैं तो उसकी कार्बन भाग लेते हैं। हाँ अच्छी तरीके से। कुछ भी नहीं तुम बोल रहे ना। कैसा? तो ये देखिए वेल्डिंग मारते हैं अच्छी। हाँ ना पागल ना 5-10 मिनट लगा तो काम कर वेल्डिंग मारनी। ये देखिए हमारी वेल्डिंग तैयार हो गई है। अब ये ठंडा होगा तो हम इसका कार्बन छुटाते हैं, फिर देखना कितनी अच्छी वेल्डिंग हुई है। ये देखिए मजबूत और टिकाऊ वेल्डिंग है। अगर हम इस वेल्डिंग को मोटी करके अगर हमें वेल्डिंग मारनी है ये, तो हम मान लो अगर ये इधर से ढाल है इधर को, तो हम इसमें वेल्डिंग इधर से मारेंगे तभी हमारी मोटी वेल्डिंग होगी। अगर हमें पतली वेल्डिंग मारना है तो हम इधर से वेल्डिंग मारेंगे तब इसमें पतली वेल्डिंग होगी। ये वेल्डिंग की एक खासियत होती है। तो बहुत अच्छा प्लीज़ आदमी।
मेरे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबा दें कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय यूट्यूब चैनल। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।